आप लोग अच्छा अथी चलते हैं। आइए जा रहे हैं तो फैक्ट्री में घूमने, बहुत जंगल है तो हमसे जा रहे हैं, देख सकते हैं या जा रहे हैं। अंदर जाते बताते हैं, बहुत दूफा सा अंदर में है, सुने हैं अभी दिए नहीं है, पहला बोलते जा रहे हैं तो जाते अंदर बताते हैं, वीडियो में बने रहिए। दोस्तों अंदर जंगल से दूफा से फैक्ट्री के मुँह पर आ चुके हैं, अंदर जाते बताते हैं। देख सकते हैं जंगल में जा रहे हैं, अंदर जाने के बाद बताते हैं तुंची होता है दूफा। बाप रे बाप, पेड़ से देख सकते हैं यह बहुत सारा। पहले आते क्या चीज़ का फैक्ट्री था, बुस्तुत पाले जी फैक्ट्री है ना, उसी का था। अभी जंगल हो दिया है, मतलब अथी हो दिया है ना तेज उस, तो इसीलिए ऐसे नीलाम उलाम हो दिया है। बहुत सारा जंगल से यह देख सकते हैं, बहुत सारा दूफा, या मतलब समझ सकते हैं ना पूरा। इसमें कुछ भी मतलब बहुत जंगल है इसमें। हम आप तो सब लिए आए हुए हैं न्यू वीडियो पोस्ट करने के लिए, देख सकते हैं। आप तो सब लिए हम इतना टहलते हैं, आप देख सकते हैं। यह तो अंदर में तो आ चुके हैं, देखिए बहुत बड़ा वाला पेड़ है, यह देख सकते हैं बहुत बड़ा वाला पेड़ है, इसी में आए हुए हैं अंदर में। यह बहुत बड़ा वाला पेड़ है। एक कुछ पहले फैक्ट्री था, पाले जी था, अब अति उति लीलाम उलाम हो दिया था, अति हो दिया था, इसी में सोचे घूमने के लिए हम दोस्त आए हुए हैं। लेकिन उस तो उन्हें अल्लाह पार्टी जी तल्ला तो एंजॉय कर रहा है, हमने वीडियो बना रहे हैं। पेड़ से अपने टूट से दिलता है, या देख सकते I don't even care anymore. I just really want to be alone. But best friend keep on blowing up my phone trying to ask me if I'm good, man. What do you do? I mean, really, if I'm trying to be real, then I already know what it is. The best thing you could ever want to wish for at the best time of the year. बहुत लकड़ी भी बहुत टूटता उठता है, बहुत सौली पेड़ है, लेकिन तैयो टूट दिल जाता है, तब इसमें हम क्या कर सकते हैं। देख सकते हैं, देखिए भाई लोग, तुलसी है, ये छोटा दाना। I'm as green as I wanna be, cruising through the late night shifts on the jet ski, blowing out, blowing smoke out my head. It's fine, I don't even know the time, I don't really know the feels, you don't even know what's up, so they tell me how you really feel, but she don't really give a damn, girl, tell me take a hand, why we even turn it अगर up, अच्छा लगा तो कमेंट में बताइएगा। कैसा जंगल लगता है तो आउरो वीडियो जंगल में से बनाएंगे। अगर आपको आउरो तो वीडियो चाहिए तब कमेंट में बोलिएगा, वहाँ जाके वीडियो बनाएंगे। भाई लोग आप तो लिए इतना कर सकते हैं। जंगल कैसे लगा वैसे बोलिएगा, सही है तो कमेंट में लिखिएगा, कैसे बनेगा बताइएगा। ठीक है, उसके बाद